पानी सज किन्ने गर्म करना है शादर अंडा प्लस थोड़ा नहीं रहेगा उस्ताद जी जिधर पाया गया कैसे तो हो जाता है दोनों जो पाया गया अच्छा 1 ग्राम से 250 पड़ेगा चेक करना है मैंने किसी ने दसा ही कहना वो जो है ना तांबे की पत्ती रख दो ना प्लाटिन पत्ती ना नहीं पड़ेगा हाँ तांबा तो है ऑलरेडी वो फिर तो जैसा थोड़ा होना झाग बन जाएगी झाग नहीं बननी तो पानी बनता है मैं काम करता ही नहीं ना जो मैं काम जानता है वो बारे में